अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल बेस्ट होम रेमेडीज़। आज हम आपसे खांसी और गले की सोजिश का एक बेहतरीन इलाज शेयर कर रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि गले की सोजिश या आसान लफ्ज़ों में कहें तो गले का दुखना या गले की खराश नज़ला ज़ुकाम शुरू होने की पहली अलामत होती है, क्योंकि जब नज़ला बहना शुरू हो जाता है तो गले की तकलीफ़ में कमी वाक़ई हो जाती है। क्योंकि जो रेशा गले के दर्द का सबब बनता है वो नाक के ज़रिए बहना शुरू हो जाता है, लेकिन जब नींद की हालत में यही रेशा या बलगम नाक के पिछले हिस्से से हलक में गिरता है तो ये खुश्क खांसी का सबब बनता है, जो अक्सर औक़ात सर्दी की वजह से शिद्दत इख्तियार कर लेती है। सर्दी का खुश्क मौसम, धूल मिट्टी, केमिकल स्प्रे और एयर फ्रेशनर वगैरह इस खांसी को बढ़ाने का ज़रिया बनते हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि ऐसी ग़िज़ा का इस्तेमाल किया जाए जो हलक और सांस की नालियों को ज़रूरी नमी फ़राहम कर सके। ख़ास तौर पर लिक्विड्स का ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए, जैसे कि नीम गर्म पानी, चाय, यखनी, हर्बल टी या कॉफ़ी वगैरह। फौरी रिलीफ के लिए आप शहद का 1 चम्मच गर्म पानी में हल करके भी पी सकते हैं। वैसे तो बहुत से टोटके हैं जो खांसी की शिद्दत में कमी कर देते हैं, लेकिन ज़रूरत ऐसे इलाज की है जो खांसी और इससे मुतालिका तमाम तकलीफ़ का मुकम्मल तौर पर ख़ात्मा कर सके। ऐसा ही एक इलाज आज हम आपको बता रहे हैं। ये एक तरह की देसी एंटीबायोटिक है। जी हाँ, ये देसी एंटीबायोटिक है जिसके तमाम अज्जा आपको पंसार शॉप से आसानी से मिल जाएंगे। इसके लिए आपको जिन अज्जा की ज़रूरत है वो कुछ इस तरह से हैं: शरबत दूध से 1 चाय की चम्मच, शरबत सदूरी 1 चाय की चम्मच, लौंग सपिस्ता आधी चाय की चम्मच, अरग गाव ज़ुबान आधा कप। तैयारी कुछ इस तरह से करनी है आपको कि आधा कप अरग गाव ज़ुबान में दीगर तीनों अज्जा शरबत दूध से, शरबत सदूरी और लौंग सपिस्ता डालकर एक जोश देकर कहवा तैयार कर लें। खुराक आपको एक बार सुबह नहार मुँह लेना है और एक बार रात को सोने से पहले। इंशाल्लाह 1 से 2 दिन में आपको खांसी से मुकम्मल निजात मिल जाएगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।